गाइस वेलकम बैक टू मी। मैं आज आपके लिए एक नई वीडियो लाया हूँ जिसका नाम है ओनली शॉटगन चैलेंज। इट इज़ माई फर्स्ट वीडियो, बस इट विल बी आ गुड। प्लीज़ दुआ करना भगवान से कि अच्छी हो वीडियो। तो बिना किसी देरी के हम स्टार्ट करते हैं। वैसे तो मेरा नेटवर्क ज़्यादा अच्छा नहीं है, फिर भी आप अगर कुछ चाहे तो मेरे से मांग सकते हैं। आप एक अच्छे बच्चों की तरह मेरी वीडियो देखें। ये देखिए, तो पहला मैच तो वैसे ही होगा ना, तो फिर हम पहला मैच स्टार्ट करते हैं। तो ये बंदे बिना तो कितना टाइम लगाएगा, आप नूबड़ा हूँ तो भी। तो गाइस हम अभी नूबड़े हैं और हमें नूबड़ा नहीं रहना है, इसलिए हम खेलना स्टार्ट करते हैं। तो गाइस मैं आपको बता दूं कि मेरी पहली वीडियो है और मेरी पहली वीडियो अच्छी नहीं होती, तो फिर ये मेरी पहली वीडियो मैं अच्छी कैसे बना सकता हूँ। तो देखते हैं, हम पूरी कोशिश करेंगे इस मैच को भैया करने की। भैया रिवाइव दो ना। भैया सॉरी। तो अब हम खेलते हैं और इस मैच को भैया करेंगे। देखिए कि आपने देख लिया है कि हमने गन ले लिया है और अब चलते हैं मैच का भैया करने। देखते हैं हम जी इस मैच में जीतते भी या नहीं। अगर नहीं जीतते भी तो कोई बात नहीं। मैं ऐसी अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो उसे प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि हम ऐसी वीडियोस हमेशा डालते रहते हैं। और आज और आज मेरा बर्थडे भी है, सो आई फील डैट कि आई शुड मेक माई ओन वीडियो। सो गाइस देखते हैं इस मैच को भैया हो पाता है नहीं। ओह, तो गाइस हमें फार्म हाउस मिल गया जैसे कि आप देख पा रहे हैं। अब देखते हैं कि बंदा है कहाँ। ये बंदा सामने से मार रहा है और सामने तो हमको कोई बंदा दिख ही नहीं रहा। तो गाइस लगता है वो बंदा कहीं छुप के बैठा हुआ है, हम उसे ढूंढे हैं फिर मानेंगे। चलो पहले थोड़ा कुछ ले लेते हैं। ओके, फार्म हाउस की तो कुछ है नहीं क्या। हाँ ये ले लेते हैं, सामने से मार रहा है। ओह माय गॉड, हमें रिवाइव किट मेडिकिट मारनी पड़ेगी। और ये बंदा मार कहाँ से रहा है हमको दिख गया। चलो हम मेडी मारते हैं। ओह माय गॉड, इतना डैमेज पड़ा है हमको। लगता है बंदा गिर जाएगा, तो हम बंदे का वेट करते हैं। अरे बंदा है किधर। ओह माय गॉड, देखो हम डिफीट हो गए। तो फिर हम फिर खेलते हैं शॉटगन से, इस बार ये ले लेते हैं। तो आज हम इस मैच को तो भैया करके ही छोड़ेंगे। तो गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगती हो तो इस वीडियो को लाइक करना एंड सब्सक्राइब। अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो गाइस आई एम सॉरी, वेरी सॉरी कि मैं 2 दिनों से वीडियो नहीं बना रहा था, लेकिन मैं वीडियो तो बनाता हूँ जरूर। मेरी सेकंड ईयर
थर्ड वीडियो है मेरी, सेकंड और थर्ड। भैया रिवाइव दो। आ रहा है बंदा, आ रहा है। ये देखो बंदे तो अच्छे हैं, आराम से कर लेंगे ना, कतई जहर मारेंगे। अगर आपको हेड शॉट अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कर दो। और आज हमारे साथ, आज मैंने अपने दोस्तों को नहीं बुलाया, आज मैं ना कल मैच करना हूँ, तो फिर आज ये मेरे फ्रेंड बन चुके हैं। सो बंदे दिख गए, बंदे दिख गए, बंदे दिख गए। आराम से आराम से आराम से, रुक जाओ रुक जाओ। बंदे चालू है, बंदे चालू है। मार तो देख कहाँ से रहे हैं। अरे ओ बाबू, थोड़ा आगे हो जाओ। भैया हम पे शॉट करनी है, शॉट करनी है। चलो रश करते हैं। ओ मेरे पास लॉन्ग रेंज की गन नहीं है। हम भी मैडी मारते हैं, चलो। बंदा रिवाइव देना है, रिवाइव देना। मैं जाता हूँ, मैं जाता हूँ, मैं जाता हूँ, मेरे पास शॉट गन है। ओह, अरे सामने ही है बंदा। तो आज हमारी विक्ट्री हो गया। सॉरी गाइस, हम इतना मैं इतना अच्छा प्लेयर नहीं हूँ। जैसे कि आप देखा, चलो हम ये ले लेते थोड़ी दूर से बंदे को मारने के लिए, वरना फिर बंदा हमसे बनेगा नहीं। हम इसे थोड़ा बहुत डैमेज देंगे, अगर हमारे मुंह पे आए बंदा तो हम इससे मारेंगे। ओके, हमारा शॉटगन चैलेंज आज शायद से कंप्लीट हो जाएगा। फिर उसके बाद हम, आप बताना कि कौन सी वीडियो डालें। वैसे तो मेरे पास ज़्यादातर कमेंट्स यही आए हैं कि भैया अपनी अच्छी सी वीडियो डालो, तो हम डाल रहे हैं। क्या बंदा, चलो इसे मुझे बनाओ। ओ माय गॉड, भैया रिवाइव को, भैया रिवाइव करो ना। अरे भैया रिवाइव कर दो प्लीज, वहीं खड़े रह के करना, यहाँ बंदा है। अरे ओ भैया बंदा है वहाँ, भैया रिवाइव कर दो ना। तो देखो हम भी कितने मुंह फट है ना। तो हमारा लास्ट मैच है, हम पूरी कोशिश करेंगे इस मैच को जीतने की, लेकिन हमको नहीं लगता कि हम जीतेंगे। चलो ग्लू वॉल ले लेते हैं। सो हम इधर से मैं ए भी उठा लेते हैं। हम चलते हैं अगला लेवल पर करने। ओके, हम पहले थोड़ी सी इधर से मारेंगे, एक दो बंदे को किल करने की देखेंगे। ओ माय गॉड, ये बंदे भी ना, हाँ। ओ माय गॉड,
वो दिख गया बंदा हमको। ओ माय गॉड, हम किल हो गए। भैया प्लीज हमको रिवाइव दो। अरे भैया हमको रिवाइव दो ना। अरे हो भैया हमको रिवाइव करो प्लीज। वैसे हम छोटे बच्चे हैं, प्लीज। ओ भैया आप हम हार जाएंगे लगता है मेरे को मैच। चलो फिर भी हम आपको लाइक करते हैं। शॉटगन निकालो ना। अरे भैया ऊपर से मार रहा है आपको। अरे भैया मैडी लगा लो। वो जाओ जाओ, 154 का हेड लगा है। अरे जाओ ना। अरे आप तो मुंह फटो, आपको कुछ भी नहीं आता। तो ये लास्ट मैच है, देखते हैं इस बार हम जीतते हैं या कोई और। तो शॉटगन में ये ले लेते हैं। तो हम जल्दी से खरीदते हैं और फिर चलेंगे अगले मिशन की ओर। तो हमारी अगली वीडियो आप बता देना क्या होनी चाहिए। वैसे तो मैं सोच रहा हूँ कि अगली वीडियो में अपनी मर्जी से डालूँ, लेकिन अगर आपको देखनी है हमारी अगली वीडियो तो आप ज़रूर बताना। अगर आपको बना हमारी अगली वीडियो देखनी है तो आप कमेंट में ज़रूर बताना। अरे ओ भैया आप तो कल नहीं नोकोगे। भैया उन पे वो है, आराम से खेलना। ओ माय गॉड भैया इधर सामने साइड से मारा उन्होंने। ये तो बहुत गंदे हैं जो हमको मारते हैं। ये है कहाँ और। हमको एक शॉट करनी चाहिए होगी। तो हमारे पास तो एक तो है, इसके लिए हम ये ले लेते हैं। अगर आपने देखो हेडशॉट क्या मस्त पड़ा है। विक्ट्री, ओए होए भोया, ये। तो देखो गाइस हमारा बोया हो चुका है। तो हम चलते हैं। सो बाय बाय।